बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ रमज़ान साहिल। आज हम बनाएंगे टमाटर वाली चिकन कढ़ाई। चिकन कढ़ाई के लिए सबसे पहले लेंगे हम लहसुन अदरक का पेस्ट, उसके बाद लेंगे हरी मिर्च, फिर लेंगे हम टमाटर उसके बाद लेंगे हम चिकन, फिर लेंगे हम दही का हमने रायता बनाया हुआ है। तो कुछ इसमें हम ऐड करेंगे खड़े मसाले। टमाटरों को हम इस तरह दो हिस्सों में काट लेंगे, इस तरह। इस तरह सब टमाटरों को हमने दो हिस्सों में काट लिया है। इसमें हम पानी ऐड कर देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चिकन, बिस्मिल्लाह। नमक, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब इसके ऊपर हमने टमाटर के ऐसे तह लगा देनी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब टमाटरों के हमने तह लगा दी है। अब इसको हम उससे कवर कर देंगे। ये अब टमाटरों के छिलके ऊपर से हम उतार लेंगे चिमटे की मदद से, ऐसे करके। दो हरी इलायची, एक बड़ी इलायची, दो लौंग, जावित्री का फूल आता है, और सब्ज़ मिर्च, लहसुन अदरक का पेस्ट, अब इसमें हम आधा कप ऑयल, बिस्मिल्लाह। हल्दी, लाल मिर्च, पिसा हुआ धनिया, गरम मसाला, सब चीज़ें ऐड कर देंगे। इनको मिला देंगे। बिस्मिल्लाह। पिसा हुआ गरम मसाला, बिस्मिल्लाह। दही, अब इसको हम 5 मिनट पकाएंगे। उसके बाद सर्व कर देंगे। जी, हमारी टमाटरों वाली कढ़ाई तैयार हो गई। ये देखें, बिस्मिल्लाह, ऑयल आ गया ऊपर। अब इसको हम सर्व कर देंगे। जी, हमारी टमाटरों वाली ये कढ़ाई तैयार हो गई है। ये देखें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और दुआओं में याद रखें। अल्लाह पाक आपको दुनिया की तमाम खुशियाँ नसीब फरमाए। अल्लाह हाफिज़।